फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Oppo F25 Pro एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन में आप जब भी फ़ोन करते हैं अपने फ़ोन से, ठीक है ना? तो आवाज़ जो है नहीं आती है, तो इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं? आज की इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, आप जब भी अपने मोबाइल से फ़ोन करते हैं तो फ़ोन करते समय जो है ना आवाज़ नहीं आती है, तो इसकी सॉल्यूशन के लिए करना ये है कि सबसे पहले तो आपको अपने फ़ोन को ना एक बार रीस्टार्ट कर लेना है, ठीक है? अगला काम ये करना है कि आपके मोबाइल फ़ोन में ना ये फाइल का ऐप होता है, इस फाइल के ऐप को ओपन करना है, ठीक है? इस ऐप के अंदर आपको नीचे की साइड ये ऐप्स का ये ऑप्शन टैप करना है। अब देखिए अगले पेज में सबसे ऊपर ये सिस्टम ऐप का ये ऑप्शन टैप करना है, ठीक है? इस वाले पेज में आपको नीचे की साइड ये एंड्रॉइड सिस्टम पे टैप करना है। अब आपका एक ना पेज आता है ये वाला, इसमें आपको नीचे स्टोरेज पे टैप करना है। अब देखिए इसके अगले पेज में नीचे की साइड ये क्लियर कैच पे टैप करना है, तो आपका एक कैच के सामने वाला डेटा 0 हो जाएगा, ठीक है? अब देखिए अगला काम करना है क्या, आपको जो है ना अपने मोबाइल फ़ोन का सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है कि वो अपडेट है या नहीं है। इसके लिए पहले फ़ोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है, इसके बाद फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सबसे ऊपर आपको सर्च बार पे टैप करना है, सर्च बार, ठीक है? अब देखिए यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में सॉफ्टवेयर आपको लिखना है। नीचे की साइड आपको एक सॉफ्टवेयर अपडेट का ऑप्शन शो हो जाएगा, इसे टैप करना है। तो आपको इस वाले पेज पे कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल अगर लिखा हुआ दिखाई देता है, तो उसे आपको टैप करके फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, ठीक है? अब देखिए अगला काम ये करना है कि आपके मोबाइल फ़ोन का जो ऊपर की साइड में ईयर स्पीकर होता है ना, जहाँ पर आप अपने फ़ोन को कान पे लगाते हैं और आवाज़ सुनते हैं, तो जो ईयर स्पीकर होता है उसे आपको हल्के हाथों से साफ करना है। होता क्या है, उसमें जो है ना थोड़ी बहुत धूल-मिट्टी चिपक जाती है, जिसके कारण साउंड की आवाज़ नहीं आती है, ठीक है ना? तो आपको जो है ना हल्के हाथों से साफ करना है, ज़्यादा ताकत या दबाव नहीं लगानी है, ठीक है? नहीं तो उसके अंदर के जो पार्टिकल्स होते हैं वो डैमेज हो सकते हैं, तो इसलिए ध्यान रखना है, हल्के हाथों से साफ करना है, ठीक है? अब देखिए अगला काम ये करना है, मोबाइल फ़ोन को ना रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, मोबाइल फ़ोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस काम नहीं करते हैं, तब आपको फ़ोन को रीसेट करना है, अदरवाइज़ नहीं करना है। फ़ोन को रीसेट करने के लिए फ़ोन का आप सेटिंग पेज ओपन करिए, सबसे ऊपर आपको सर्च बार पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। आपको नीचे की साइड ये ऑप्शन शो होता है, इरेज़ ऑल डेटा फैक्ट्री रीसेट पे टैप करना है। आपको इस पेज में इरेज़ ऑल डेटा का ये ऑप्शन टैप करेंगे, तो इससे आपका फ़ोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपके मोबाइल फ़ोन में जो आवाज़ नहीं आ रही है, ये प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फ़ोन को रीसेट करने से पहले 2 बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन में जितना भी डेटा है, सारा डेटा आप किसी भी दूसरे फ़ोन में ट्रांसफर कर लीजिए या आप अपने फ़ोन के डेटा का बैकअप ले लीजिए अपने फ़ोन में। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये 2 काम आपको पहले करने हैं, उसके बाद फ़ोन को रीसेट करना है, ठीक है? तो मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आपको यूज़ करने हैं, इससे आपकी प्रॉब्लम ना सॉल्व हो जाएगी।